हेलो दोस्तों, आप देख सकते हैं विंडो एसी है। इसको सर्विस करने के लिए मैंने निकाला हुआ है। तो अगर आप अपने एसी की सर्विस करवाते हैं, अगर टेक्नीशियन इसका ऊपर वाला कवर खोले बिना करता है तो आपको मना कर देना है, बोलना है कि इसकी दोनों कॉइलें कवर ऊपर का हटा के ही क्लीन करना है, क्योंकि इसे प्रॉपर क्लीन नहीं होता है और गंदगी अंदर रह जाती है। अब आपको दिखाते हैं कितनी कॉइल के अंदर से गंदगी इसमें दिख रही है। पूरा क्लीन करके दिखाएंगे आपको एसी कितनी बेस्ट सर्विस होती है इसका कवर हटा के। ये वीडियो देख के आप लोग को समझ में तो आ ही गया होगा कि ढक्कन खोल के कितनी बढ़िया सर्विस होती है एसी की।